My voice is not clear. What's your name? Diya Yadav. Now it is okay. Wait for a minute. Now it is clear. Yes, ma'am. ओके, अब सुनो ध्यान से। जो आपका मैंने आपको बताया था ना कि कैन यू गैस व्हाई द कैन गेट्स डिसऑर्टेड, जो उसकी शेप थी वो डिसऑर्टेड क्यों हो जाती है। आई हैव टोल्ड यू ना इन द प्रीवियस क्लास कि मैंने गैस, एक्सपेरिमेंट करके देखा था। हाँ हुआ था एक्सपेरिमेंट में आपने जो किया था। यस मैम, मैम वो पिचक सी गई थी मैम बोतल। मैम पिचक गई प्लास्टिक। थी। बेटा उसको Good morning, डिसऑर्टेड। ma'am. वेरी गुड मॉर्निंग Ma'am, स्टूडेंट्स। I also did, ma'am. मैम उसकी तो पूरी हाँ अच्छी शेप खराब हो गई थी। हाँ जी, तो बेटा उससे क्या हुआ आपने ऑब्जर्व किया होगा, क्योंकि जो इंटरनल प्रेशर होता है वो कम हो जाता है और जो एक्सटर्नल प्रेशर होता है वो ज्यादा होने की वजह से जो बॉटल है ना, प्लास्टिक बॉटल, इट कैन चेंज देयर शेप। ठीक है, बिकॉज ऑफ द प्रेशर। क्योंकि जो प्रेशर है, एयर ने क्या करा, प्रेशर एक्सर्ट किया, राइट। तो प्रेशर एक्सर्ट करने की वजह से जो बॉटल की शेप थी वो क्या हो गई, चेंज हो गई। ठीक है, आंसर क्या आएगा अगर क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि what have why plastic can why plastic bottles distorted its shape, तो आप क्या कहेंगे, because air exerts pressure, that's why plastic bottle changes its shape, right बेटा। नेक्स्ट पॉइंट देखो यहाँ पर, when you fly a kite does the wind coming back, अगर आप कोई काइट फ्लाई करते हो तो आपने ऑब्जर्व किया होगा कि जिस डायरेक्शन में काइट होती है उसी डायरेक्शन में क्या होती है, विंड होता है। ऑब्जर्व किया है, जब आप काइट फ्लाई करते हो ऐसा तो नहीं है कि विंड दूसरी डायरेक्शन में और काइट दूसरी डायरेक्शन में, ऐसा तो नहीं है ना। तो ये सारे किसके एग्जाम्पल मैं बता रही हूँ, ये सारे मैं बता रही हूँ कि एयर जो है वो प्रेशर एक्सर्ट करता है। अगर क्वेश्चन आता है कि डज एयर एक्सर्ट प्रेशर, तो आप आंसर लिखेंगे यस, एयर एक्सर्ट प्रेशर। फिर है थर्ड पॉइंट, बेटा थर्ड पॉइंट देख लो। थर्ड पॉइंट मैंने बताया था कि इफ यू आर इन बोट, अगर आप बोट में हो और आपको बोट को क्या करना है, रो करना है, रो मतलब उसे मूव कराना है। अगर विंड की डायरेक्शन में ही आप मूव करा रहे हो तो क्या आपके लिए बोट को मूव कराना इजी होगा या टफ होगा। एनी वन स्टूडेंट हु कैन गिव मी द आंसर। It will be easy. इजी ना, क्योंकि अगर आप विंड की डायरेक्शन में जा रहे हो तो आपको विंड पुश करेगी और पुश करने की वजह से आप इजिली क्या करोगे, मूव करोगे। फोर्थ एग्जाम्पल भी किसका है कि एयर एक्सर्ट करती है प्रेशर। आपने बाइसाइकिल राइड करी, आप बाइसाइकिल को राइड कर रहे हो और आपने देखा कि बाइसाइकिल राइड करते वक्त आपकी विंड की डायरेक्शन जो थी वो आपको आपकी बैक से आ रही है। अगर विंड आपके बैक को पुश कर रही है तो क्या इट विल बी इजी और टफ टू मूव अ बाइसाइकिल। Ma'am, it will be easy. इट विल बी इजी ना। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है आपका फिफ्थ पॉइंट कि यू हैव अ बाइसाइकिल एंड इन बाइसाइकिल ट्यूब देयर इज अ लेस एयर प्रेजेंट। जो बाइसाइकिल की ट्यूब है उसमें हवा जो होती है वो कम हो जाती है और आप हवा फिल कराने के लिए बाइसाइकिल ट्यूब में मार्केट जाते हो और इससे जो एयर है वो ओवरफिल्ड हो जाती है। ठीक है, बाइसाइकिल ट्यूब के अंदर। तो आप क्या ऑब्जर्व करोगे, बाइसाइकिल ट्यूब को क्या होगा, Ma'am, it will be burst. इट विल बी बर्स्ट। एनी अदर स्टूडेंट, अगर बाइसाइकिल ट्यूब में आप एयर को ज्यादा फिल कर देते हो या ओवर फिल्ड हो जाती है तो बाइसाइकिल की ट्यूब को क्या होगा। एनी अदर स्टूडेंट बताइए। सेवन सी It में will be more heavy. मोर हैवी। मैम वो फूट जाएगी। ठीक है, वो क्या हो जाएगी बेटा, बर्स्ट हो जाएगी, फट जाएगी, क्योंकि हवा जो थी वो ज्यादा हो गई। व्हाट इज द एयर डूइंग इनसाइड द ट्यूब, एयर क्या कर रही है ट्यूब के अंदर, एयर क्या कर रही है, एयर प्रेशर एक्सर्ट कर रही है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि एयर क्या कर रही है, एयर एक्सर्ट प्रेशर। एयर क्या कर रही है, एयर क्या करती है बेटा, प्रेशर को एक्सर्ट करती है। तो अभी हमने सारे जो पॉइंट्स पढ़े हैं, ऑल दीज एक्सपीरियंस क्या बता रहे हैं कि ये सारे क्या करते हैं, एयर क्या करती है, सभी में प्रेशर को एक्सर्ट करती है। आपने देखा होगा जो ट्री पर लीव्स होती हैं और जो फ्लैग बैनर्स होते हैं, जो फ्लैग
फ्लैटर्स होते हैं, ये सारे मूव करते हैं। देखा है ना, जब हवा चलती है तो ये सब मूव करते हैं ना। क्यों मूव करते हैं? क्योंकि एयर क्या करती है, प्रेशर एक्सर्ट करती है। क्या करती है एयर? प्रेशर एक्सर्ट करती है, राइट? प्रेशर ऑब्जर्व करते। हाँ जी बेटा। अब आइए यहाँ पर नेक्स्ट, लेट अस ट्राई। देखो बेटा, लेट अस नाउ ट्राई। यहाँ पर रोल नंबर 2 दिव्या रानी रीड करो बेटा, लेट अस ट्राई से। दिव्या रानी रीड करे बेटा। दिव्या रानी, दिव्या रानी, आर यू देयर? Yes, ma'am. बेटा रीडिंग करो, लेट अस नाउ ट्राई। Let us now try to explain why the can or the bottle get destroyed. As water is poured over the can, some steam in the can condenses into water, reducing the amount of air inside. The pressure of air inside the can decreases. Then the pressure exerted by the air from outside the can. As a result, the can gets compressed. ओके, The activity again confirms that air exerts pressure. ओके बेटा, ओके गुड। तो यहाँ पर दिव्या रानी ने पढ़ा है, लेट अस नाउ ट्राई टू एक्सप्लेन। अब हम एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं कि व्हाई द कैन गेट डिस्टॉर्टेड। जब आपने पॉर किया वाटर केन के अंदर तो वो क्यों डिस्टॉर्ट हो गया? क्योंकि मैंने आपको बताया था कि पानी जो होता है केन के अंदर, उसमें क्या था, वाटर जो था भाप बन गया। जब आपने उसमें कोल्ड वाटर डाला तो जो वाटर के वेपर्स थे वो कंडेंस होने लगे। कंडेंस मतलब जुड़ने लगे, किसमें, वाटर की फॉर्म में। और इससे क्या हो गया, अंदर का जो एयर प्रेशर था वो कम हो गया और प्रेशर ऑफ एयर इनसाइड द कैन डिक्रीजेस, और बाहर का जो एयर प्रेशर था वो क्या था, ज्यादा। इस वजह से जो बॉटल थी प्लास्टिक केन की वो क्या हो गई, कॉम्प्रेस्ड हो गई। राइट बेटा? तो ये जितनी भी एक्टिविटीज थी ये सारी क्या बताती है कि एयर क्या करती है, प्रेशर को एक्सर्ट करती है। चलो नेक्स्ट पॉइंट पढ़ते हैं, नेक्स्ट टॉपिक है। नेक्स्ट पढ़ेंगे हम कि हमेशा ध्यान Excuse me, रखना। ma'am. हाँ जी बोलिए। Ma'am, what is the meaning of exert? एक्सर्ट करना मतलब उसको पुश करना, ठीक है, उसको पुश करना, उस पर अप्लाई करना। एयर अप्लाई करती है प्रेशर, राइट बेटा? Okay, ma'am. चलो नेक्स्ट है 8.2। बेटा यहाँ लिखा हुआ है हाई विंड स्पीड रिड्यूस अकम्पनीड बाय रिड्यूस्ड एयर प्रेशर। मतलब यहाँ पर क्या समझना है आपको कि जहां पर भी हाई विंड स्पीड होगी, जहां पर भी हवा की जो स्पीड है वो ज्यादा होगी ना, तो वहां पर एयर का प्रेशर क्या होगा, एयर का प्रेशर वहां पर होगा कम। हाई विंड स्पीड है तो वो क्या फॉलो करती है, रिड्यूस करती है एयर के प्रेशर को। समझ आया? तो यहाँ पर अब ध्यान से देखो एक्टिविटी 8.2 में ये बॉय क्या कर रहा है। इस बॉय ने क्या किया, यहाँ से अपने माउथ से एयर को, मतलब यहाँ से एयर को क्या किया, ब्लो किया। तो यहाँ पर विंड की स्पीड क्या थी, एयर की स्पीड क्या है, कम है या ज्यादा है? हवा की स्पीड यहाँ पर क्या है, कम है या ज्यादा? बताइए। ज्यादा। इसके कम। कंपैरिजन में बेटा, यहाँ मतलब ज्यादा। इसके कंपैरिजन यहाँ पर ज्यादा है, इस वाले पॉइंट पर ज्यादा है, और इस वाले पॉइंट पे क्या है, एयर की स्पीड कम है ना। तो आपने क्या ऑब्जर्व किया, क्योंकि देखो ये एयर ब्लो कर रहा है बॉटल के अंदर। इस बॉटल में एक क्या है, इस बॉटल के अंदर एक स्मॉल क्रस्ट पेपर का बॉल बनाया हुआ है और इसने एयर को क्या करा, ब्लो करा। तो यहाँ पर हवा की जो स्पीड थी ज्यादा थी, और यहाँ पर हवा की स्पीड क्या थी, बताइए। यहाँ पर हवा की स्पीड क्या थी बेटा, मैम कम। मैम कम। कम थी। ओके, तो जहां पर हवा की स्पीड ज्यादा थी वहां पर एयर का प्रेशर क्या होगा, ज्यादा होगा। जहां पर हवा की स्पीड ज्यादा थी वहां पर एयर का प्रेशर क्या होगा, कम। कम मैम कम होगा। होगा। मैंने बताया ना कि जहां पर भी विंड स्पीड ज्यादा है वहां पर एयर का प्रेशर क्या होगा, कम।
तो आपने क्या देखा? यस, तो जैसे ही ये पर्सन जो बॉटल के अंदर पेपर है उसको एयर ब्लो करता है, तो एयर ब्लो करने की वजह से ये जो पेपर था वो कहाँ चला गया? ये पेपर अंदर गया, गया ना? और अंदर जाते ही यहाँ पर प्रेशर क्या था? हवा का, ज्यादा। तो इस एयर प्रेशर ने क्या करा, इस जो बॉल को, जो पेपर की बॉल थी उसको क्या कर दिया, दोबारा से पुश कर दिया, और बॉल जो थी दोबारा से कहाँ आ गई? आगे की तरफ आ गई। समझ आया? यस मैम। क्लियर हुआ? ठीक है, तो यही एक्टिविटी हमें पढ़नी है। मैम समझ नहीं आया, एक बार दोबारा समझा सकते हो आप ये एक्टिविटी? आप दोबारा समझा सकती हो, ठीक है। अब देखो, मैंने आपको बताया है कि जहां पर एयर की स्पीड ज्यादा होगी, जहां पर हवा की स्पीड ज्यादा होगी, वहां पर एयर का प्रेशर क्या होगा? बताइए दिव्या, दिया। मैम कम होगा। कम होगा ना? तो यहाँ पर हवा की स्पीड ज्यादा है और एयर का प्रेशर क्या है? कम है। कम है। तो जैसे ही इसने एयर ब्लो किया तो बॉल कहाँ पे गई? बॉल लास्ट में गई, बॉटम पर गई। यस, यस। ठीक है। और यहाँ एयर का प्रेशर क्या था? ज्यादा था। ज्यादा था। और हवा की विंड स्पीड क्या थी? जो एयर की स्पीड थी वो क्या थी? कम। जब एयर की प्रेशर ज्यादा थी तो इसने क्या करा, बॉल को क्या कर दिया? बॉल को मैम क्या किया? हिट बॉल किया। पर प्रेशर एक्सर्ट किया, हिट किया ना, तो बॉल कहाँ पे आ गई? दोबारा से वापस आ गई। ये एक्टिविटी आप घर में ट्राई करके देख सकते हो। आप ट्राई करना, जो मुझे बताना कि बॉल वापस आती है नहीं आती। क्लास आपको पेपर की छोटी सी बॉल बना के ट्राई करनी है, ठीक है? ओके मैम। दिया क्लियर हुआ बेटा? यस मैम। ठीक है। अब यहाँ पर गर्व यादव, रोल नंबर 25, रोल नंबर 25 गर्व यादव। Yes, ma'am. बेटा रीडिंग करो यहाँ से। Crumple a small piece of paper into a ball of size smaller than the mouth of an empty bottle. Hold the empty bottle on its side and place the paper ball just inside its mouth. Now try to blow on the ball to force it into the bottle. Try the activity with bottles of different sizes. Challenge your friends if they can force. ओके ओके, वेरी गुड बेटा गर्व यादव, बहुत अच्छी रीडिंग करी है। क्रम्बल का मतलब क्या है? क्रम्बल मतलब पेपर को क्रश कर देना अच्छे से, ठीक है। और उसका क्या बना लेना है? आपको एक छोटी सी बॉल बना लेनी है। किसकी जो साइज होगा बॉल का, वो जो बॉटल के माउथ है उसके कंपैरिजन में छोटा होना चाहिए। होल्ड द एम्प्टी बॉटल ऑन इट्स साइड एंड प्लेस द बॉल जस्ट इनसाइड इट्स माउथ। उसके माउथ के पास रखनी है, बॉटल के माउथ के पास नियर। अब आपको क्या करना है? एयर को ब्लो करना है। नाउ ट्राई टू ब्लो ऑन द बॉल। तो इससे क्या होगी, जो बॉटल में बॉल थी वो क्या जाएगी? अंदर जाएगी। ट्राई दिस एक्टिविटी बॉल विद डिफरेंट साइज। आप ये एक्टिविटी घर पर ट्राई करना, ठीक है। और मुझे कल इसका रिजल्ट बताना कि आपने क्या ऑब्जर्व किया। चलो नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। आइए बेटा, इस पेज पे पेज नंबर 82। हाँ जी बेटा, पेज नंबर 82 में क्या बताया हुआ है कि पहेली एंड बूझो आर थिंकिंग अबाउट द क्वेश्चन। पहेली और बूझो का एक क्वेश्चन आ रहा है कि व्हाई इट इज डिफिकल्ट टू फोर्स द पेपर बॉल इनटू द बॉटल। मतलब यहाँ पर क्या बताया गया है? क्वेश्चन यहाँ ये है कि अगर आपने प्लास्टिक बॉटल ली और उसमें स्मॉल साइज की पेपर की बॉल बनाई, ठीक है, तो ये हमारे लिए डिफिकल्ट है कि बॉल पूरी तरह से अंदर नहीं जा पाएगी। ऐसा क्यों? ऐसा क्यों है कि जैसे हमने बॉल को, पेपर की बॉल को एयर ब्लो किया तो वो दोबारा वापस आ जाती है। एनीवन हु विल गिव द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन? मैम मैम क्योंकि जो बॉटल का में बॉटल मैम था वहाँ स्पीड पे ज्यादा प्रेशर होती है ज्यादा था, मैम, इसलिए बॉल को हिट किया और वो तो वापस आ गई। टकराकर वापस आ जाती एनी है। अदर स्टूडेंट? एनी अदर स्टूडेंट? मैम बिकॉज एयर एक्सर्ट्स प्रेशर। हाँ जी, क्योंकि ना जैसे हमने बॉल को हिट किया ना, तो जो बॉटम था, जो लास्ट जो बॉटम वाला पार्ट था, वहां पर प्रेशर क्या था? एयर का ज्यादा। और उस प्रेशर ने क्या करा? बॉल पर प्रेशर एक्सर्ट किया, प्रेशर अप्लाई किया, और बॉल दोबारा से क्या आ गई? वापस आ गई। क्लियर हो गया? तो इसका आंसर आप दे सकते हो।
एयर क्या करती है, प्रेशर एक्सर्ट करती है, वहां पर विंड की स्पीड कम थी, एयर की स्पीड कम थी और प्रेशर ज्यादा था, तो इस वजह से बॉल क्या आ गई, दोबारा से वापस आ गई। वापस आ गई। यहाँ तक किसी को कोई डाउट? नो मैम। ओके, चलो एक्टिविटी 8.3 पे देखते हैं। बेटा एक्टिविटी 8.3 में क्या है, यहाँ पर हमने दो बैलून लिए हैं, ठीक है, इक्वल साइज के हैं, और दोनों बैलून में हमने थोड़ा थोड़ा वाटर फिल कर दिया। इन दोनों बैलून में क्या है, वाटर प्रेजेंट है। और उसके बाद हमने क्या करा कि हमने बोथ बैलून्स को धागे से, स्ट्रिंग से, किसी स्ट्रिंग से हमने इसको टाई अप कर दिया, और दोनों बैलून के बीच में कितना स्पेस है, 8 से 10 सेंटीमीटर तक का स्पेस है दोनों के बीच में। ये भी एक्टिविटी यू कैन डू इट इन योर होम। तो दोनों बैलून के बीच में हमने स्पेस दिया 8 से 10 सेंटीमीटर अपार्ट, ठीक है। अब आपने क्या करा, ब्लो इन द स्पेस बिटवीन द बैलून। हमने यहाँ पर हमने क्या किया, यहाँ पर हमने क्या अप्लाई किया, एयर ब्लो किया, समझ रहे हो। जैसे ही मैंने यहाँ पर एयर ब्लो किया तो यहाँ पर एयर का प्रेशर क्या था, बताइए। कम था। क्योंकि एयर की स्पीड क्या थी, ज्यादा थी, और एयर का प्रेशर क्या था, कम था। कम था। और यहाँ पर एयर का प्रेशर क्या हो गया, ज्यादा हो गया, क्योंकि हवा यहाँ पर कम थी तो यहाँ पर एयर का प्रेशर क्या हो गया, ज्यादा। तो यहाँ से भी प्रेशर अप्लाई हुआ बैलून पर, और यहाँ से भी। तो दो जो बैलून ऐसे थे इस टाइप से, सिंपल ड्राइंग बना रही बेटा, थोड़ी अच्छी नहीं बन रही, एक मिनट, लेट मी ड्रॉ दिस अगेन। बेटा जो बैलून मैंने ऐसे टाई अप किए हुए थे, दोनों एक दूसरे से इसलिए दूर थे, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ से एयर का प्रेशर लगा और यहाँ से भी, तो दोनों बैलून क्या आ गए, एक दूसरे के नियर आ गए। यहाँ पर कोई डाउट है किसी को, बताइए। मैम एनी स्टूडेंट हैव एनी डाउट? नो मैम। तो आपको क्वेश्चन आता है, व्हाट डिड यू एक्सपेक्ट, आपने क्या एक्सपेक्ट किया और क्या हुआ, मुझे स्टूडेंट बताएगा ये। इन हर्षित, रोल नंबर 26, roll number 26, are you there in the class? roll number 26, हर्षित। हर्षित बेटा, आप क्लास में प्रेजेंट हैं? एब्सेंट हो तो मैं एब्सेंट मार्क कर देती हूँ, फिर क्लास में नहीं हो तो आप। हर्षित, रोल नंबर 26। एक्सक्यूज मी मैम। हाँ जी मैम आपने आज अटेंडेंस ली है? बेटा चैट बॉक्स में मार्क करो अटेंडेंस। ओके मैम। हर्षित प्रेजेंट है या नहीं है आप? मैं वेट कर रही हूँ, आप बताइए, रिप्लाई दे दीजिए। मैम आपकी वॉइस ब्लर होगी। ओके, अब क्लियर है? नो मैम अभी भी थोड़ी ब्लर है। अब क्लियर है? हाँ जी हर्षित, रोल नंबर 26 बताइए मुझे। दैट मीन्स हर्षित प्रेजेंट नहीं है क्लास के अंदर। रोल नंबर 13 दीक्षिता। रोल नंबर 13 दीक्षिता। चलो मैं ही बता देती हूँ, दैट मीन्स इनको पता नहीं चला। व्हाट डिड यू एक्सपेक्ट, आप क्या एक्सपेक्ट करेंगे, जो दोनों बैलून्स हैं, देखो यहाँ पर जो दोनों बैलून्स हैं, ये दोनों बैलून्स एक दूसरे के पास आ जाएंगे, क्योंकि माउथ के पास जो एयर का प्रेशर क्या था, ज्यादा था। सॉरी, माउथ के पास एयर की जो स्पीड थी ज्यादा थी, तो एयर पर प्रेशर क्या लगा, कम, और बाहर की तरफ प्रेशर क्या था, ज्यादा। इस वजह से जो दोनों बैलून्स है एक दूसरे के नियर आ गए, राइट। Try different ways of blowing on the balloon to see what happens. Now activity 8.4. ये नीलेश ठाकुर, रोल नंबर 23 रीड करो। नीलेश ठाकुर, रोल नंबर 23 रीड करो बेटा, एक्टिविटी 8.4। नीलेश ठाकुर रीड करो बेटा, एक्टिविटी 8.4।
Can you blow and lift hold a strip of paper 20 centimeter long and 3 centimeter wide between your thumb and forefinger as shown फोर in फिंगर. figure 8.5. Now blow over the paper. Paheli thinks that the strip will be lifted up. Bujo thinks that the strip will bend down. What do you think will happen to the paper? और नीचे से. हाँ बेटा, पढ़ो पढ़ो. Let us try to understand the observation in activities 8.23, 8.3 and 8.4. Were the observation along the lines you thought? Do you get the feeling that the increased wind speed is accompanied by a reduced air ओके pressure? ओके ओके ओके, बैठ जाओ. अब सुनो यहाँ पर ध्यान से. बेटा यहाँ पर हमने क्या करना है, ये एक्टिविटी भी आप अपने घर पर ट्राई करना और मुझे कल रिजल्ट बताना कि आपने क्या ऑब्जर्व किया. इस एक्टिविटी में आपने क्या करना है, आपको एक पेपर की स्ट्रिप लेनी है. ये एक्टिविटी आप ट्राई करना घर पर, ठीक है, और कल मुझे बताओगे. आपने क्या करना है, एक स्ट्रिप लेनी है पेपर की जिसकी लेंथ कितनी होगी 20 सेंटीमीटर और उसकी जो विड्थ है वो कितनी होगी 3 सेंटीमीटर. ठीक है. अब आपको उस पेपर को स्ट्रिप को होल्ड करना है थंब से और फोर फिंगर से, जैसे कि इस पिक्चर में दिखाया हुआ है. देखो बेटा 8.5 फिगर देख लीजिए. इसमें क्या दिखाया हुआ है, इस पर्सन ने क्या किया, एक पेपर की स्ट्रिप को लिया, फोर फिंगर को स्ट्रिप के ऊपर रखा हुआ है और थंब को स्ट्रिप के नीचे. और जैसे ही ये पेपर के ऊपर एयर ब्लो करनी है, नीचे नहीं, पे जहां पर आपकी फोर फिंगर है वहां पर आपको एयर ब्लो करनी है. यहाँ से आपको माउथ से एयर ब्लो करनी है. आपको माउथ में पेपर को स्टिप नहीं रखना, आपको थोड़ा सा नियर रखना है. और जैसे ही आप एयर ब्लो करेंगे तो आप क्या ऑब्जर्व करेंगे कि इस वाले पार्ट पर हवा का एयर की स्पीड क्या थी, एयर की स्पीड ज्यादा थी ना, राइट. यहाँ पर एयर की स्पीड ज्यादा थी और नीचे की तरफ यहाँ पर अगर एयर की स्पीड ज्यादा होगी तो प्रेशर क्या होगा एयर का, यहाँ पर बताइए मुझे. कम होगा. कम होगा. और नीचे की तरफ एयर की स्पीड क्या है, कम या ज्यादा. मैम कम है तो मैम ज्यादा होगा मैम यहाँ पर. हाँ, अगर मैम एयर की स्पीड कम है तो यहाँ पर एयर का प्रेशर क्या होगा, ज्यादा होगा. एयर का प्रेशर ज्यादा होगा तो एयर क्या करेगी, इस स्ट्रिप को ऊपर की तरफ पुश करेगी. और ये पेपर की स्ट्रिप नीचे थी ना, दोबारा फिर क्या हो जाएगी, एयर ब्लो करने पर ये एयर पेपर की स्ट्रिप ऊपर चली जाएगी. आर यू गेटिंग माई पॉइंट. Yes, ये ma'am. एक्टिविटी आप सभी घर पर करेंगे आज, ठीक है, और मुझे इसका रिजल्ट बताएंगे कल. चलो फिर देखते हैं. व्हाट डू यू थिंक विल हैपन टू द पेपर, इस पेपर को क्या होगा. एनीवन हु विल गिव द आंसर जब आप एयर ब्लो करेंगे. Who can give me the answer? They can give me without hesitation. Ma'am, the बताइए. paper lift up. The paper will Lift up. मैम पुट अप. हमें ब्लो द करेगी. पेपर विल पुट अप. पेपर की स्ट्रिप अच्छा, ब्लो करेगी. पेपर विल पुट अप. किसने बताया आंसर पेपर विल पुट अप. कोई प्रॉब्लम नहीं, बता दो. मैंने गलत नहीं बताया ना मैंने सही बताया. किसने बोला बेटा, एक बॉय है जिसने बोला है, बताइए क्या नाम है आपका. मैम उद्भव सारस्वत. ओके, उद्भव सरस्वत पुट अप नहीं बोलते, इसको लिफ्ट अप बोलते हैं. ठीक है. ब्लो करना स्टार्ट करेगी ऊपर की हाँ, तरफ. वो फ्लो करना स्टार्ट करेगी. ठीक है. तो हमने जो 3 एक्टिविटी देखी है, 3 एक्टिविटी कौन कौन सी थी. पहली एक्टिविटी तो हमने देखी जो जिसमें बोतल में पेपर को क्रम करके आपने एयर प्रेशर किया, एयर ब्लो किया. सेकंड हमने देखी बैलून की. और वाली थर्ड थी. हमने देखी स्ट्रिप थर्ड की. पेपर स्ट्रिप वाली. तो ये सारे एक्टिविटी चलो आप पेपर स्ट्रिप की घर पर कर सकते हो, बैलून नहीं होगा घर पर. और आप कर सकते हो बोतल वाली. तो आप 2 एक्टिविटी करके करना है आज आप दोनों, आप क्लास को 8.2 और 8.4 एंड टेल मी द रिजल्ट टुमारो.
चलो नेक्स्ट पॉइंट पे बढ़ते हैं। मैम हाँ जी बोलिए। मैम ये जैसे कि इसमें बैलून दिखाया ऐसा होगा अगर हम ट्राई करेंगे तो? ऑब्वियस होगा बेटा, क्यों नहीं होगा, तभी तो एक्टिविटी बताई गई है। ठीक है, जो भी एक्टिविटी बता रही है सारी रियल होती है, कोई फेक नहीं होती। साइंस है बेटा, ये रियल रियल सिचुएशन पर बेस्ड है। ठीक है, हर चीज जो बता रही हूँ सारी चीजें रियल होती है। चले आगे, बोलिए कोई एक स्टूडेंट आगे बढ़े। यस मैम। चलो भाई, अब आते हैं नेक्स्ट। वर्ड द ऑब्जर्वेशन अलोंग द लाइंस यू थॉट। डू यू गेट द, ये स्टूडेंट पढ़े, इस बेटा रीडिंग करो यहाँ पर, रोल नंबर हर्षित, रोल नंबर 46, रोल नंबर 46 हर्षित। Yes, ma'am. Are you there beta? Read this paragraph. What the observation? Read करो बेटा। Where the observation along the lines you thought. Do you get the feeling that the increased wind speed accompanied by a reduced air pressure when we blow into the mouth of the bottle, the air near the mouth has higher speed. This decreases the pressure here. The air pressure inside the bottle is higher than near the mouth. The air inside the bottle pushes the ball out. In activity 8.3, you saw that when you bleed between the balloons. ओके, गुड रीडिंग बेटा। कुछ वर्ड्स थे जहाँ पे आपने वो मिस्टेक कर दिया। व्हेन यू ब्लू, ठीक है, तो ब्लू मतलब होता है, ब्लो की सेकंड फॉर्म होती है। ब्लो मतलब किसी चीज को ब्लो करना, मूव करना, इसकी सेकंड फॉर्म होती है ब्लू। तो आइए बेटा, इस वाले पैराग्राफ में क्या बताया गया है। वर्ड द ऑब्जर्वेशन अलोंग द लाइंस यू थॉट। You get the feeling that increased wind speed is accompanied by reduced air pressure? What is the answer of this question? Do you get the feeling that the increased wind speed is accompanied by reduced air pressure? Yes or no? Yes. Yes. तो आंसर लिखे यहाँ पर yes. अगर आपका एग्जाम में आता है तो आप आंसर लिखेंगे yes. ठीक है। When you blow into the mouth of the bottle, ये एक्टिविटी 2 की बात कर रही हूँ मैं, जो भी बताया था पेपर वाला, बोल वाला। जब आप एयर को ब्लो करते हो इनटू द माउथ ऑफ द बॉटल, जो हवा होती है नियर द माउथ, वो क्या होती है, उसकी स्पीड क्या होती है, ज्यादा। एयर की स्पीड ज्यादा होती है तो वहां प्रेशर क्या हो जाता है, कम होने लगता है। ठीक है, एयर प्रेशर इनसाइड द बॉटल, और जो बॉटल के अंदर जो प्रेशर था वो क्या था, हायर। ठीक है, तो आप ये कह सकते हैं द एयर इनसाइड द बॉटल pushes the ball out. Are you getting my point? Yes, ma'am. Okay, come to the activity 3. Activity 3 क्या थी हमारी, बैलून वाली। ठीक है, ये वाली एक्टिविटी थी बैलून वाली। इस वाली एक्टिविटी में आपने क्या समझा, देखते हैं। Activity 8.3 you show that when you blow between the balloons they move. ये दोनों क्या करते हैं, मूव करते हैं। ठीक है, यहाँ पर ओके, ये पॉइंट है। दे मूव टुवर्ड्स ईच अदर। रोल नंबर 45 उद्भव सरस्वत, रीड करो। उद्भव सरस्वत। Towards each other. How could this happen? This could happen if the pressure of air between the balloons were somehow reduced. The pressure outside the balloons would then push them towards each other. In activity 8.4. ओके बेटा, गुड बेटा। ये जो पैराग्राफ है, हु कैन एक्सप्लेन दिस पैराग्राफ? कौन मुझे इस पैराग्राफ में बताएगा कि क्या बताया गया इस पैराग्राफ में? एनीवन बताइए, गलत है सही है, एटलीस्ट बताओ। डजंट मैटर, आपने एटलीस्ट कोशिश तो की है, बताइए इस पैराग्राफ में क्या बताया गया है, मुझे बताइए।
अपनी ऑन लैंग्वेज में, इन योर ओन वर्ड्स। बैलून वाली एक्टिविटी है ये। मैम वेट फॉर अ मिनट। हाँ, टेक योर टाइम। मैम इसमें मैम यूं कहा गया है कि मैम एयर को अगर हम मैम बिटवीन में पुश करेंगे तो मैम मैम हम हमारी स्पीड हमारी मैम जो आउटसाइड की स्पीड है मैम मैम उसकी उसकी वजह आउटसाइड से की। मैम बैलून पुश होंगे। मैम क्या नाम नाम क्या है? है आपका? आपका नाम बताइए बॉय। मैम विनीत शर्मा। मैम क्या नाम है? विनीत शर्मा, एक मिनट बेटा, एक मिनट। विनीत शर्मा, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है, लेकिन जो आप वर्ड्स बता रहे हो ना, तो उसको थोड़ा सा अच्छे से और क्लियर करो, ठीक है? हाँ जी दिया, आप बताइए दिया। मैम इसमें पूछा गया कि ये कैसे हुआ, हाँ जी। हमने जब प्रेशर कैसे रिड्यूस हुआ, हमने जब उसके बैलून के बीच में ब्लो किया वैसे प्रेशर रिड्यूस हुआ और बाहर का ज्यादा था इसलिए वो इनवर्ड्स पुश हो गया। ओके गुड। तो आप सभी को ये पॉइंट क्लियर हो गए हैं। एनी अदर जो एक्सप्लेन करना चाहता है बैलून वाला टॉपिक? एनी अदर स्टूडेंट जो एक्सप्लेन करना चाहता है बेटा? चलते हैं फिर, ठीक है। तो यहाँ पर इस बच्चे ने बताया, अनुज ने बताया, क्या नाम था इसका? अनुज था आई थिंक, विनीत, सॉरी विनीत ने बताया, एंड दिया यादव। इन दोनों ने सही बताए हैं कि बेटा जो बैलून थे, दोनों बैलून के बीच में जब हमने एयर अप्लाई किया तो वहां पर एयर की स्पीड ज्यादा हो गई और विंड और प्रेशर क्या हो गया था? कम। और बाहर बैलून के दोनों आउटसाइड बाहर की तरफ प्रेशर क्या था? हवा का ज्यादा, क्योंकि विंड की स्पीड जो थी एयर की स्पीड कम थी। इस वजह से दोनों बैलून्स अपने कम टू ईच अदर, ठीक है। हाउ कुड दिस हैपन, आप बता सकते हो ये? इसके लिए आप क्या वर्ड यूज करोगे? आप इसके लिए वर्ड यूज करेंगे, अगर ऐसा कुछ आता है तो आप ये लाइन यूज करेंगे, increased wind speed is accompanied by reduced air pressure। ठीक है, तो आप लिखेंगे द प्रेशर ऑफ एयर बिटवीन द बैलून जो था वो क्या था? कम। और जो प्रेशर था बाहर की तरफ वो क्या था? ज्यादा। और बाहर के प्रेशर ने दोनों बैलून को पुश किया, धक्का दिया, और दोनों बैलून एक दूसरे के पास आ गए। राइट। कम टू द एक्टिविटी 8.4। वर्ल्ड अबास, रोल नंबर 17 रीड करो। In activity वर्ल्ड अबास, 8.4, हाँ जी पढ़ो। you saw that when you blew over the paper strip, it went upwards. Again, this would happen if blowing over the paper reduce the air pressure above the strip. We आगे see बढ़ो। that the increased wind speed is indeed accompanied by a reduced air pressure. ओके बेटा, ओके। एक्टिविटी 8.4 में मैंने आप सभी को बताया था, यू शो दैट व्हेन यू ब्लू ओवर द विंड पेपर स्ट्रिप, बताया था। जब आप पेपर के ऊपर एयर ब्लो करोगे, नीचे नहीं करना आपको, पेपर के ऊपर ब्लो करना है, तो नीचे वाली जो पेपर की स्ट्रिप थी वहां हवा जो थी उसकी स्पीड कम थी। विंड की स्पीड, एयर की स्पीड कम होने की वजह से वहां पर प्रेशर ज्यादा लगा, और इस वजह से जो पेपर की स्ट्रिप थी वो ब्लो करने लगी टुवर्ड्स अप। ठीक है, तो ये सारी जो एक्टिविटी थी ये किसको फॉलो करती है? इस लाइन को। जब भी ऐसा कोई क्वेश्चन आता है तो डायरेक्ट आप आंसर ये लिख दीजिए, इंक्रीज विंड स्पीड इज अकम्पनीड बाय अ रिड्यूस्ड एयर प्रेशर। राइट। कम टू द नेक्स्ट, रोल नंबर 38 गतिक। रोल नंबर 38 गतिक। Are you there in the class? Yes, ma'am. बेटा रीड करो, कैन यू इमेजिन? Okay, ma'am. Can you imagine what would happen if high-speed winds blew over the roof of buildings? If the roofs were weak, they could be lifted and blown away. If you have any such experience, share it with your friends. Let us try to understand how winds are produced, how they bring rain, and
how they can be destructive sometimes. वेरी You गुड, already सिट डाउन। दैट ठीक है बेटा। बेटा ये वाला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, क्या आप इमेजिन कर सकते हो क्या होगा? आपने ऑब्जर्व किया होगा जब बहुत ज्यादा हाई विंड स्पीड चलती है, जब बहुत ज्यादा विंड आती है, स्टॉर्म आता है, जो रूफ होती है, जनरली रूफ आपने देखा होगा कि जो गांव में होता है या फिर बहुत लाइट मैम वेट की रूफ होती है टीन की। मैम टीन एक बार शेड। समझ लो। हाँ बेटा एक बार समझो, जो हाई विंड स्पीड चली तो जो रूफ के ऊपर स्पीड क्या थी हवा की? ज्यादा। रूफ के ऊपर स्पीड हवा की क्या थी? ज्यादा। और रूफ के नीचे एयर की स्पीड क्या थी बताइए? मैम कम थी। कम कम थी। थी। ठीक है, तो जो रूफ के नीचे जो एयर की स्पीड कम थी तो वहां से प्रेशर क्या लगा? ज्यादा ज्यादा लगा। लगा। तो उस प्रेशर ने, हाँ उस प्रेशर ने क्या करा, रूफ को क्या कर दिया, लिफ्ट कर दिया, और वहां की जो रूफ थी, जो छत थी, वो उड़ गई। ऐसा ऑब्जर्व किया होगा आपने। मैम मेरे घर में एक्चुअली ना ऊपर एक टेम्परेरी टीन शेड बनाया हुआ है, वहां पे हाँ हाँ। मैम कई बार ना जैसे उड़े ना तो वहां पे ऐसा करा हुआ है। मैंने एक बार पूछा था तो फिर मेरे दादा ने बताया था कि जो नीचे दीवार में दे आल्सो टाइज विद अ नेल। हम्म। तो यहाँ पर क्लियर हो गया, हमारी वाली छतें नहीं उड़ेंगी क्योंकि ये बहुत लाइट वेट नहीं है, ठीक है। जो बहुत लाइट वेट होते हैं जैसे टीन की हम बात कर लेते हैं, या फिर जो वुड की बनी होती है, क्योंकि ऊपर प्रेशर ज्यादा लगा, सॉरी ऊपर हवा क्या थी, स्पीड ज्यादा, हवा की स्पीड ज्यादा थी, और नीचे हवा की स्पीड क्या थी बताइए? मैम कम थी इसलिए नीचे प्रेशर ज्यादा था, ऊपर कम था। तो प्रेशर ज्यादा की वजह से जो रूफ थी वो क्या हो गई, लिफ्ट अप हो गई और ब्लो अप हो गई। आई होप यहाँ तक सभी को क्लियर है, कोई डाउट नहीं है, किसी को कोई डाउट है यहाँ तक? नो मैम। ठीक है, तो आपको पेज नंबर यहाँ तक आपको रीड करना है, जितना मैंने पढ़ा दिया है आपको। लेट मी चेक इट कि आपको होमवर्क क्या देती हूँ मैं, 1 मिनट रुक जाइए। बेटा यहाँ पर आप एक तो क्वेश्चन नंबर 3 फाइंड आउट करेंगे। फाइंड करने के लिए क्या है, फेयर में नहीं करना। क्वेश्चन नंबर 3, ठीक है, और क्वेश्चन नंबर 3 फाइंड आउट करें, और मैं आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चंस दूंगी, मतलब कि आपको प्रैक्टिस नोटबुक में रिवीजन करना है उसका, वो आपके व्हाट्सएप पे सेंड कर दूंगी, ठीक है। यहाँ तक बेटा किसी भी बच्चे को कोई भी क्वेरी है, मेरी बिना परमिशन के आपको कोई भी वर्क फेयर में नहीं करना है। जिसको मैं बोलूंगी सिर्फ वही वर्क आपको फेयर में करना है, राइट बेटा? आपको सिर्फ वही वर्क आपको फेयर में करना है, और वर्क आपको फेयर में नहीं करना। हाँ जी, आपको जितने भी एक्स्ट्रा क्वेश्चन दूंगी वो आप सभी को प्रैक्टिस नोटबुक में करना है, क्लियर है? यहाँ तक किसी को कोई डाउट, किसी को कोई क्वेरी? नो मैम। जिसको कोई डाउट है दे कैन स्टे हियर, अदरवाइज यू कैन लीव, राइट? जिसको डाउट है वो रेज हैंड कर सकते हैं, अदरवाइज आप लीव कर सकते हैं। मैम आपको मैंने होमवर्क भेजना है जो आपने दिया है। बेटा होमवर्क आप मुझे सेंड करोगे, जब मैं आपको होमवर्क दे दूंगी तो उसके बाद आप मुझे व्हाट्सएप पे सेंड करोगे बिफोर 6 PM से पहले योर प्रैक्टिस वर्क। ओके मैम। ठीक है, बाय मैम। ओके बेटा। एक्सक्यूज मी मैम। हाँ जी बोलिए बेटा। मैम आपने मेरी अटेंडेंस लगाई थी। टीचर ओड़ा प्रेजेंट हो, मैंने लगा दिया आपके अटेंडेंस। ओके मैम। ओके बेटा।